आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़किया सादिक सिटी इंडिया न्यूज के मुकामी खबरनामा अक्से महबूब नगर में आपका इस्तकबाल करती हूँ। खबरों से पहले सुनते हैं हदीस शरीफ। احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم من یرید اللہ به خیرا یفقه فی الدین بخاری شریف۔ اللہ تعالی جس کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتا ہے اس کو دین کی سمجھ عنایت فرماتا ہے۔ पालामपुर रंगारेड्डी एतिपोतला के तहत महबूब नगर ज़िले को सरसब्ज और शादाब बनाना ही हमारा अव्वलीन मकसद है। इन बातों का ख्याल मुकामी रियासती वज़ीर डॉक्टर वी श्रीनिवास गौड़ ने किया। वज़ीर मौसूफ ने आज महबूब नगर मंडल के बास मौजूआत में 4,25,00,000 की लागत से कस्तूरी बाग गांधी बराए उन्नास का इफ्तिताह किया और कोडूर मौजे में मुनाकिदा प्रोग्राम से मुकामी रियासती वजीर डॉक्टर वी श्रीनिवास गौड़ ने अपनी मुखातिबत में कहा कि केसीआर चीफ मिनिस्टर बनने के बाद हर शहर और हर मौजे की तरक्की की तरफ गामजन है। उन्होंने इस मौके पर कहा कि करवीना रिजर्वायर के जरिए महबूब नगर मंडल को काश्तकारी के लिए पानी फराहम किया जाएगा। इस मौके पर ज़िला लाइब्रेरी एसोसिएशन के सदर राजेश्वर गौड़, DCCB के नायब सदर के वेंकटैया, ज़िला किसान सदर गोपाल यादव, MPP सुधाश्री व दीगर मौजूद थे। ॐ सोना पृथ्वी भगवान उक्षाविष्णे चन्द तदा पृथ्वी देवताभ्यो नमः। हिरण्यवर्णामरणे सुवर्णजो लक्ष्मी मणपगामिनी मिस्याम हिरण्यविं देवं गामश्वं पुरुषाणाम सर्वं देवो बृहस्पति सर्वं इन्द्रजात्मिषु अष्टन्दार्यतां ध्रुवम् अनापति वाइट जर करना है ఏ విధంగా లాస్ అయినాం, ఏ విధంగా ఏమి నష్టపోయినాం అని అన్ని కూడా ఇవాళ అవన్నీ కూడా కవర్ చేసుకొని ఇవాళ ముఖ్యంగా ప్రథమంగా రైతులకు మేలు చేసే విధంగా కార్యక్రమాలు చేస్తున్నాం। రైతు బంధు ద్వారా రైతు బంధు బిల్డింగ్లు ఏర్పాటు చేసుకొని భవిష్యత్తులో పిండి సంచులు కష్టాలు నష్టాలు అన్ని వేదికగా కొనుగోళ్లు అన్ని దీని ద్వారా చేయాలని చెప్పి ఇలా ఒక ఆలోచన వచ్చింది। ఒకప్పుడు ఊరిని కాపాడిన రైతు పెద్ద రైతు ఇలా భూములు విడిపెట్టి వెళ్ళిపోయాడు, అగ్గో కమ్ముకొని వెళ్ళిపోయాడు, మిగిలిపోయిన ఆయన ఇప్పుడు వాపసు వస్తున్నాడు, పోయిన ఆయన బాధపడుతున్నాడు, అయ్యో ఎంత పని చేసి దేవుడా నా పిల్లలు బతుకుతుంది ఎంత తప్పు పని చేసినా, కానీ ఇన్ని కష్టాలు వచ్చినా భూమిని అమ్ముకొని రైతు ఎలా ఆయన సంతోషంగాది ఎలా పెట్టుబడి పడుతుందంటే కీ అని శబ్దం రాగానే చూసుకుంటాడు పడరా అని చెప్పి ఏదేమైనా ఒకప్పుడు ఈ ప్రాంతం ముళ్ళ కంపలతో ఉండేది। ఫస్ట్ నేను ఎమ్మెల్యే కొత్తగట్టి తిరుగుతున్నప్పుడు ఈ రోడ్డు కూడా సరిగా లేకుండే, 3,30,00,000 అంటే దాదాపు 3.5 కోట్లు, 3.5 కోట్లతో ఒక కేజీబీ స్కూల్ కడుతున్నాం, దాదాపు 20-25 లక్షలతో రైతు భవనం పెడుతున్నాం, వాటిక కాంపోస్ట్ యార్డ్ తర్వాత డంపింగ్ యార్డ్ రైతు భవనం 3.5 కోట్లతో ఇది వెనకాల మన చేపలతో దూవుతుంది ఎవరు రైతు ఆడ చేపల చెరువు ఇట్లా అని పోతే మనకు వచ్చేది కోడూరు చెరువు। ఇట్లా అభివృద్ధి అనేది మన కన్ను ముందు కనిపిస్తుంది చాలా విషయాలు, ఏదైనా ఇల్లు ఇట్లా తలుపు కొడితే వాళ్ళ ఇంట్లో రైతు బంధన వచ్చింటది, రైతు బీమా అని వచ్చింటది, వాళ్ళ చెల్లెలకు కళ్యాణ లక్ష్మి అని వచ్చింటది, లేదు వాళ్ళ అమ్మకు పెన్షన్ అని వచ్చింటది,
లేదు వాళ్ళకు పుట్టినాక కేసీఆర్ కిట్ అని వచ్చింది ఏదైనా వచ్చింది లాస్ట్కి ఏది మిల్లులోనికి సస్తే మళ్ళీ శ్మశానానికి కూడా వెళ్తున్నాడు ఏది దొరకదు అనుకున్నాను ఒక్కొక్కరు మూడు నాలుగు వచ్చింది పథకాలు చేస్తారు మేము కూడా మీ కష్టాలు తీర్చడానికి ఆహర్నిశలు కృషి చేస్తున్నాం దయచేసి అందరూ ఐక్యమత్యంతో పనిచేసినటువంటి ప్రభుత్వానికి అండదండలు ఇచ్చి ధ్యానం చేస్తాం కనుక అందరూ ఐక్యమత్యంతో మరి గ్రామాలు అభివృద్ధి చేయాలి ప్రభుత్వానికి సహకరించాలి ఒకసారి మీ అందరూ కూడా తెలియజేస్తూ अशरफिया एजुकेशनल सोसाइटी कोल्लमपल्ली की जानिब से तेलंगाना के वजीर दाखिला जनाब मोहम्मद महमूद अली साहब और उनके पोते फुरखान अली और तमाम मुतासिरिन की जल्द सेहतियाबी के लिए और पूरे मुल्क से और बिलखसूस तेलंगाना से इस वबा कोरोना वायरस के खात्मे के लिए आज आस्ताना हजरत सैयद शाह अहमद खत्ताल हुसैनी अशरफी में खसूसी दुआ का अहतमाम किया गया। बारगाह खतालिया के सज्जादा नशीन ओ अशरफिया एजुकेशनल सोसाइटी के सदर जनाब सैयद जलाल हुसैनी अशरफी ने दुआ की। दुआया महफिल में जानशीन सज्जादा मौलाना सैयद अहमद हुसैनी अशरफी ब्रादर सज्जादा सैयद दस्तगीर हुसैनी जिला परिषद नारायणपेट को ऑप्शन मेंबर जनाब मोहम्मद ताजुद्दीन साबिका रुकन बल्दिया ओ नायब सदर अशरफिया एजुकेशनल सोसाइटी जनाब अब्दुल सलीम एडवोकेट वन नेशन उर्दू न्यूज़ एडिटर एंड चीफ जनाब डॉक्टर तबरेज हुसैन ताज जनाब एम ए रहीम हाफिज मोहम्मद तकी सैयद आयतुल्ला उदीगर मौजूद थे। हमारे तेलंगाना के जनाब महमूद अली साहब जो इस वायरस से मुतासिर हैं होम मिनिस्टर इस तेलंगाना के इस वायरस से मुतासिर हैं परवरदिगार उन्हें शिफा कामिला वाजिला अता फरमा परवरदिगार आलम उन्हें सेहतियाबी अता फरमा परवरदिगार आलम उन्हें सेहतियाबी अता फरमा परवरदिगार आलम उन्हें सेहतियाबी अता फरमा परवरदिगार आलम उनके तमाम अहले खाना को सेहतियाबी अता फरमा परवरदिगार आलम उनके तमाम अहले खाना को सेहतियाबी अता फरमा परवरदिगार आलम इस दुआ को हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के तसद्दुक हज़रत सैयद शाह अहमद ख़त्ताल हुसैनी अलैहि रहमतुर रिज़वान के तसद्दुक से कबूल मुस्तजाब फरमा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम रब्बना तक़ब्बल मिन्नल फ़ातिहा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन। अल्हम्दुलिल्लाह आज आस्ताना हज़रत मखदूम ख्वाजा सैयद शाह अहमद ख़त्ताल हुसैनी अलैहि रहमतुर रिज़वान के इस मुतबर्रिक आस्ताने पर जनाब महमूद अली साहब होम मिनिस्टर तेलंगाना की सेहतियाबी के लिए और उनके अफराद ख़ानदान की सेहतियाबी के लिए और बिलखसूस तेलंगाना में जो वबा तेज़ी के साथ करोना वायरस फैल रहा है तेलंगाना से करोना वायरस बल्कि सारी दुनिया से करोना वायरस के खात्मे के लिए बारगाह पर दुआ का अहतमाम किया गया है। अल्लाह तबारक व तआला अपने इस वली के तसद्दुक से इस वबा का खात्मा फरमाए और बिलखसूस होम मिनिस्टर तेलंगाना जनाब महमूद अली साहब और उनके अफराद ख़ानदान और उनके पोतरे जो इस वबा से मुतासिर हैं अल्लाह तबारक व तआला इस वली के तसद्दुक से उनको सेहतियाबी अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज अशरफिया एजुकेशन सोसाइटी नारायणपेट ज़िला ज़िले के अशरफिया एजुकेशन सोसाइटी के अराकिन वफद की शक्ल में दरगाह हज़रत सैयद शाह अहमद ख़त्ताल हुसैन रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह पर जनाब महमूद अली साहब होम मिनिस्टर तेलंगाना की सेहतियाबी की दुआ के लिए सब लोग सब वफद जमा हुआ यहाँ सब मिलकर उनके सेहतियाबी के लिए दुआ किए और ख़ासकर मुल्क में अमन व अमान के लिए और इस वबा से सारी दुनिया में हिफाजत अता होने के लिए दुआ किए। अल्लाह तबारक ताला हमारी दुआ कबूल करे। हजरत जनाब महमूद अली साहब के फर्जन पोतरा पोतरी जितने भी उनके अहले खाना हैं उन सब के सेहतियाबी के लिए खास खास दुआएं की गई। जिला नारायणपेट ओटकुर मंडल मौजे से एमडी नज़ीर के वालिद इब्राहिम आवाम से गैर कानूनी चावल खरीद कर कर्नाटक अजीलापुर को 11 क्विंटल चावल टाटा एसी गाड़ी TS13UA6637 में गैर कानूनी मुंतकली की खबर पाकर ASI अंजनलू ने चेक पोस्ट के करीब हिरासत में ले लिया। SI रशीद ने कहा कि इस खसूस में एक केस दर्ज कर लिया है। मोहम्मद रहमत अली की रिपोर्ट। Thank you.
जिला विकाराबाद के मौजे मुजाहिदपुर में पुलिस के निगरानी में हरितहरम प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। इस प्रोग्राम को मेहमान खसूसी की हैसियत से परगी DSP श्रीनिवास, CI लक्ष्मण रेड्डी ने शिरकत करते हुए पौधे लगाए और इस मौके पर DSP ने कहा कि इन लगाए हुए पौधों की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। इस प्रोग्राम में मौजे के सरपंच लक्ष्मी, MPTC विजय लक्ष्मी और दीगर मौजूद थे। नाज़रीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहदा सिटी डिजिटल सेट टॉप बॉक्स के चैनल नंबर 22 और हैदराबाद में AJ सेट टॉप बॉक्स के चैनल नंबर 50 पर मुशाहदा कर सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहदा कर सकते हैं। नाज़रीन, अगर आप यूट्यूब पर हमारे वीडियोज़ देख रहे हैं तो यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। तो नाज़रीन, अब मुझे ज़किया सादिक को इजाज़त दें और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़। शब्बा खैर, अल्लाह हाफिज़।